नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी और जुकाम के आयुर्वेदिक घरेलू इलाज के बारे में। सबसे पहले 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार लेने से गले की खराश और सूखी खांसी में आराम मिलता है। रात को सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से जुकाम और शरीर की कमजोरी दूर होती है। तुलसी, अदरक और काली मिर्च से बना काढ़ा दिन में 2 बार पीने से सर्दी खांसी में बहुत लाभ होता है। नाक बंद हो तो गर्म पानी में अजवाइन या नीलगिरी तेल डालकर भाप लें। गले में दर्द हो तो गुनगुने नमक पानी से गरारे करें। ध्यान रखें, ठंडी चीजों से बचें, गुनगुना पानी पिएं और पूरा आराम करें। अगर बच्चों, गर्भवती महिलाओं या तेज बुखार की समस्या हो तो डॉक्टर से सलाह जरूर लें। धन्यवाद।